أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة والله خبير بما تعملون ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين صدق اللہ العظیم. بزرگوں اور بھائیوں، پچھلی آیات میں اہم مضمون یہ تھا کہ مسلمانوں کو مکلف کیا گیا کہ وہ مشرکوں سے اعلان براءت کر دیں، بے تعلقی کا اعلان کر دیں، چاہے وہ ان کے رشتہ دار ہی کیوں نہ ہوں، قریبی لوگ ہی کیوں نہ ہوں. اب جو برادری بنے گی، کنبہ بنے گا، وہ ایمان کے ناطے سے بنے گا، خونی رشتے سے نہیں. یہ اعلان کروایا جا رہا ہے. ظاہر بات ہے یہ کوئی معمولی چیز نہیں تھی. اول تو گاؤں چھڑوائے گئے، بستیاں چھڑوائی گئی، خاندانوں سے باہر نکلوایا گیا ہجرت کے ذریعے. اب یہ اعلان کر دو کہ ہمارا تمہارا کوئی تعلق نہیں ہے، جن سے معاہدہ ہے ان سے بھی اعلان کر دو، اور اگر جنگ کا موقع آ جائے تو قریبی کو مارے گا. ایک بھائی کافر ہے، ایک مسلمان ہے، مقابلہ ہو رہا ہے، تو مسلمان کو یہ رعایت کرنے کا حق نہیں ہے کہ میرا بھائی آ گیا سامنے ہے تو اس کو بھی قتل کرو. بیٹا ادھر مسلمانوں میں سامنے والد ہے، تلوار کے نیچے آ گیا ہے، تو مسلمان کو حق نہیں ہے کہ اس کی رعایت کرے، وہ اس کا کام تمام کرے گا. تو اپنے ہاتھ سے اپنوں کو مارنے کا وقت آ رہا ہے. اس موقع پر یہ آیت اتر رہی ہے، کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ تمہیں بغیر آزمائش اور امتحان کے چھوڑ دیا جائے؟ پرکھنے کا، جانچنے کا وقت تو ابھی آیا ہے کہ کون سچا مسلمان ہے، کس کے دل میں اللہ، اس کے رسول اور دین کی زیادہ اہمیت ہے. اللہ رسول کہہ رہا ہے کہ چھوڑو، تو اب پرکھا جائے گا کون سچا ہے. جو لوگ کمزور عقیدے کے ہوں گے، ابھی سچے نہیں ہوں گے اور ایمان ان کے دل میں نہیں گھسا ہوگا، وہ اس امتحان میں فیل ہو جائیں گے. وہ یہ کہیں گے نہیں بھائی، ہمیں تو برادری چاہیے. اور جس کے دل میں اللہ آ گیا ہے، ایمان اتر گیا ہے، وہ کہے گا اللہ راضی رہنا چاہیے، چاہے خاندان چھوڑنا پڑے. تو یہ تمہاری جانچ کا وقت ہے، امتحان کا اور آزمائش کا وقت ہے. کیا تم یہ چاہتے ہو کہ یوں ہی تمہیں بغیر آزمائش کے چھوڑ دیا جائے؟ یہ ممکن نہیں. وجہ کیا ہے ممکن نہ ہونے کی؟ اس لیے کہ ابھی تک اللہ تعالیٰ نے نہیں جانا ہے ان لوگوں کو کہ تم میں سے کون اللہ کے نام پر جہاد کریں گے، اور تم میں سے کون ایسے ہیں جو صرف اللہ، اس کے رسول اور مومنوں کو ہی اپنا ولی اور دوست بنائیں گے، غیروں سے کوئی تعلق نہیں رکھیں گے، قلبی تعلق نہیں رکھیں گے. اس کو ابھی اللہ نے جانا ہی نہیں، جانا ہی نہیں. اس کو سمجھ لینا، اس کا مطلب کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کا علم ہر چیز کے بارے میں حقیقی اور ازلی ہے، وہ ہے معلومات. پہلے سے اللہ تعالیٰ کو ہر چیز کا علم ہے، یعنی ہر چیز اس کی معلومات میں ہے. اب یہ جو معلومات اللہ کے علم میں ہیں، باہر ظاہر بھی ہونی چاہیے اسی کے مطابق، جیسے اللہ پہلے سے جانتا ہے. تو اللہ کا علم ازلی موافق ہو جائے ظاہر کے، ابھی اللہ کا یہ علم خارج کے مطابق ہوا نہیں ہے، تو اللہ اپنے علم جو معلومات میں ہے اس کو ظاہر کرے گا، جو میں پہلے سے جانتا تھا اس کے مطابق ہو رہا ہے. اس کو علمی زبان میں کہتے ہیں. علم ازلی کا موافق ہونا ضروری ہے فعلی طور پر، علم ظاہری کے عملاً وہ ظاہر ہونے چاہیے. جیسے ہمیں معلوم ہے کہ آئندہ تاریخ میں، فلاں تاریخ میں یہ پروگرام ہوگا، جیسے خانقاہ کا اعلان چل رہا ہے 23, 24, 25 میں اعلان ہوگا. یہ ابھی کیا معلومات ہیں، قبل الحدوث، ابھی وہ چیز ظاہر نہیں ہوئی ہے، واقع نہیں ہوئی ہے، اس سے پہلے ہماری معلومات میں ہے فلاں فلاں تاریخ میں یہ پروگرام ہوگا. ایسے ہی جو کچھ ہونے والا تھا قیامت تک بعد میں، وہ سب اللہ کی معلومات میں ہے. اب 23, 24, 25 تاریخ کا جو تعین ہم نے کر رکھا ہے، اس کے مطابق وہ پروگرام ہو بھی جائے تو ذہن میں جو معلومات تھی وہ موافق ہو گئی ہیں خارج کے. ایسے اللہ پہلے سے ہر چیز کو جانتا ہے، لیکن جس چیز کو وہ جانتا ہے وہ خارج میں اس کے موافق بھی ہو جانی چاہیے. ابھی اللہ تعالیٰ نے ظاہری طور پر ان کو جانا نہیں ہے، باطنی طور پر تو پہلے سے جانتا ہے.
कि इस भीड़ में कौन मुसलमान है, कौन काफिर है, कौन मुनाफिक, अल्लाह को सब मालूम है। लेकिन वो जो मालूम है उसके मुताबिक ज़ाहिर में भी तो होना चाहिए कि ये मुनाफिक निकला, ये सच्चा मुसलमान निकला, ये वफ़ादार निकला, ये गैर वफ़ादार निकला। इसलिए ये जंगें होंगी, लड़ाई झगड़े भी होंगे, फितने भी होंगे, ताकि अल्लाह ताला परख सके ज़ाहिर के मुताबिक तुमको, बातिन में तो वो पहले से जानता है तुम्हें। अम हसिब तुम, क्या तुम ये ख्याल कर बैठे हो, अंतुतरकू, कि तुम्हें यूँ ही छोड़ दिया जाएगा बग़ैर आजमाइश के। ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे 20वें पारे में आएगा सूरह अनकबूत के इब्तिदा में, अलिफ लाम मीम, अहसिबन्नासु अन युतरकू अन यकूलू आमन्ना वहुम ला युफ्तनून। क्या लोगों ने ये गुमान कर लिया है कि सिर्फ ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ने के वजह से हम उनको छोड़ देंगे और आजमाएंगे नहीं? नहीं, ज़रूर आजमाइश की जाएगी, खरे और खोटे को पहचाना जाएगा। भीड़ इकट्ठी है लेकिन कौन हकीकी है कौन झूठा है ये तो इम्तियाज करना ही पड़ता है हर चीज़ में। तो अल्लाह ताला भी खुद रसूलुल्लाह के इल्म में, मालूमात में ये बात लाना चाहता है कि कौन आपका वफादार है, कौन झूठा है, कौन सच्चा मुसलमान है, कौन मुसलमानों के हुलिये में तुम्हारे सामने साथ जुड़ा हुआ है। अल्लाह दूध का दूध पानी का पानी करना चाहता है। अम हसिब तुम, क्या तुम ये ख्याल कर बैठे हो कि तुम्हें छोड़ दिया जाएगा, वलम्मा, अभी तक तो, लम्मा नफ़ी के लिए आता है हाजिर तक, हाल तक, वलम्मा यअलमिल्लाह, अभी तक तो अल्लाह ने नहीं जाना है उन लोगों को जिन्होंने तुम में से जिहाद किया है और जिन्होंने अल्लाह, उसके रसूल और मुमिनों के अलावा किसी को अपना राजदार नहीं बनाया है। वली जह, वला जस आता है, वला जह माने दाखिल होना। तो ऐसा बेतकल्लुफ ताल्लुक कि किसी के पास कभी भी चला जाए, दखील के दर्जे में। इसलिए अरबी ज़बान में राजदार को, भेदी को, गहरे ताल्लुक़ वाले को कहा जाता है वली जह। तो ऐसा कौन है तुम में से जो सिर्फ़ अल्लाह से दोस्ती रखता है, ऐसा तुम में से कौन है जो सिर्फ़ रसूल से दोस्ती रखता है, ऐसा तुम में से कौन है कि जो सिर्फ़ मोमिनों को दोस्त बनाएगा, गहरा और कल्बी ताल्लुक रखेगा? यह भी अल्लाह ने खारजी तौर पर जाना नहीं है, उसको ज़ाहिर कर देना चाहता है अल्लाह ताला, जो उसके पहले से मालूमात में है। वलम यत्तखिज़ू मिन दूनिल्लाह, तो दो शर्तें बयान की गई कि अभी तक तो अल्लाह ने यह भी नहीं ज़ाहिर किया है कि तुम में से कौन हकीकी तौर पर जिहाद के लिए तैयार है, दूसरा ये कौन तुम में से सिर्फ़ अल्लाह, उसके रसूल और मोमिनों से ही ताल्लुक़ रखता है, गैरों से चाहे वो रिश्तेदार ही क्यों ना हो ताल्लुक़ नहीं रखता है। इसको अल्लाह ताला ने भी ज़ाहिर नहीं किया है, इसलिए ये हिकमत है, तकाजा है कि तुम्हारे दरमियान, उनके दरमियान कुछ फितने हों, आजमाइश की सूरतें निकलें। वलम यत्तखिज़ू, और जिन्होंने नहीं बनाया है, मिन दूनिल्लाह, अल्लाह के अलावा, वला रसूली, उसके रसूल के अलावा, वलल मुमिनीन, और न मुमिनों के अलावा, क्या नहीं बनाया, वली जतन, कोई भेदी, कोई राजदार, कोई गहरा ताल्लुक। अल्लाह ने भी ये बात जानी नहीं, इसलिए जानना चाहता है। और आजमाइश इस तरह होगी कि कौन अपने हाथ से अपने वाले को ही मारेगा। वल्लाहु खबीरुम बिमा तअमलून, अल्लाह ताला बाखबर है उन बातों से जो तुम करते हो। मा कान लिलमुशरिकीन अन यअमुरू मसाजिदल्लाहि शाहिदीन अला अनफुसिहिम बिलकुफ्र उलाइका हबितत अअमालुहुम वफिन्नारिहुम खालिदून। काफिर अपनी एक खिदमत पर बड़ा नाज करते थे कि मुसलमान हमें क्यों मारते हैं, हम भी तो खाना काबा की खिदमत करते हैं, मस्जिद हराम का एहतराम करते हैं, मस्जिद हराम की तामीर करते हैं, सफाई सुथराई करते हैं, देखभाल करते हैं, तामीर, तो तामीर मस्जिद में ये सब चीज़ शामिल है। एक तो ईंट गारा पत्थर से जोड़कर बनाना, ये भी तामीर है। फिर उसकी देखभाल करना, सफाई सुथरा का ख्याल रखना, ये भी तामीर है। और इससे, इन दोनों से ऊँचा दर्जा है इबादत से आबाद करना, आबादकारी जिसको कहते हैं, बैठ कर तिलावत करें, नमाज पढ़े, एहतिकाफ़ करें, तो मस्जिदों को आबाद कर रहे हैं। तो मक्का वाले भी ये काम करते थे कि जब ज़रूरत पड़ती थी तो खाने काबा की तामीर उन्होंने की है, उसके इर्द गिर्द जो चार दीवारी है उसकी भी उन्होंने तामीर की, ये ज़ाहरी तामीर है। फिर अपने नज़रिए के मुताबिक वो वहाँ इबादत भी करते थे, चाहे बुतों को ही पूजते हों, खाने काबा के तवाफ भी लगाते थे। इस पर वो नाज करते थे कि हम भी तो अल्लाह की पूजा करते हैं, हम भी तो अल्लाह के घर की देखभाल करते हैं, हम भी तो तामीर मस्जिद करते हैं, हमारी ये नेकियाँ कहाँ जाएंगी? उनका जवाब दिया जा रहा है कि तुम तामीर मस्जिद, इमारत मस्जिद के लायक ही नहीं हो। क्यों? तामीर मस्जिद के लिए बुनियादी शर्त है ईमान, और वो तुम्हारे पास नहीं है। और ईमान के बग़ैर कोई कितनी ही नेकी कर ले, वो न होने के दर्जे में, उसका जब कोई सवाब ही नहीं मिलेगा, वो दुनिया में ही अकारत हो जाएगी। इसलिए तुम्हारा मस्जिद का तामीर करना न करना सब अल्लाह के यहाँ बराबर है। पहले ईमान कबूल करो, ईमान के बाद तुम्हारी नेकियों का एतबार किया जाएगा।
मा कान लिलमुशरिकीन, मुशरिकों के लिए लायक ही नहीं है, यानी उनमें ये सलाहियत ही नहीं है, बुनियादी शर्त ही उनके अंदर मौजूद नहीं है। मा कान, नहीं है मुशरिकों के लिए यानी लायक नहीं है, अन यअमुरू मसाजिद अल्लाह, कि वह अल्लाह की मस्जिदों की तामीर करें। बुनियादी शर्त न होने की वजह से वह इसका अहल ही नहीं है, लायक ही नहीं है। बुनियादी शर्त क्या थी? ईमान। अगली आयत में उसकी वजाहत आ रही है। शाहिदीन अला अनफुसिहिम बिलकुफ्र, इस हाल में कि वह अपने ऊपर कुफर की शहादत देते हैं, अपने ऊपर वो कुफर की शहादत दे रहे हों और फिर वो यूँ कहें कि हम मस्जिद हराम की तामीर करते हैं, वह इसका अहल ही नहीं है। अपने ऊपर कुफर की शहादत देते हुए मस्जिद हराम की तामीर के वो अहल ही नहीं है, लायक ही नहीं है। अपने बारे में वो कुफर की शहादत कैसे देते हैं? दो तरीक़े हैं। किसी से पूछो तुम कौन हो, तो वो कहेगा यहूदी हूँ। किसी से पूछो तुम कौन हो, ईसाई हूँ, तो अपने बारे में वो कह रहा है कि मैं गैर मज़हब वाला हूँ। ऐसे ही किसी से पूछो तुम कौन हो, हिंदू हूँ। तुम कौन हो, मैं फला देवी को मानता हूँ। यह है अपने ऊपर कुफर की शहादत देना। तो वो अपने आप को फ़ख्र से कहते थे हम फला लात वाले हैं, हम उज़्ज़ा वाले हैं, हम फला वाले हैं, तो बुतों के साथ अपने आप को मंसूब करके वो कहते थे। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, एक तरफ तो वो अपने ऊपर कुफर की गवाही दे रहे हैं और फिर कह रहे हैं कि हम मस्जिद हराम की तामीर करते हैं, वो इस लायक ही नहीं है। लायक तो जब बने जब वो अपना रिश्ता अल्लाह से जोड़े, ईमान कबूल करें। और शाहिदीन अला अनफुसिहिम बिलकुफ्र का एक दूसरा मफहूम भी होता है कि वो अपने ऊपर कुफर की शहादत देते थे। कब? जब खाने काबा का तवाफ़ करते थे तो तलबिया पढ़ते थे। वो तलबिया माने लब्बैक, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, हम भी पढ़ते हैं, आप भी पढ़ते हैं जब उम्रे में जाते हैं, लेकिन वो इस तलबिया में थोड़ा सा इजाफा करते थे। लब्बैक ला शरीक लक इल्ला शरीकन हुवा लक तमलिकुहु वला मलक, ये इजाफा करते थे। क्या कहते थे? ऐ अल्लाह, आपका कोई शरीक नहीं, कोई साजी नहीं, मगर एक है। इल्ला शरीकन, मगर एक है, हु अलग, वो आपके ताबे ही है, आप ही उसके मालिक हैं। तमलिकु वला मलक, वो मालिक नहीं लेकिन है, वो आपके काम में थोड़ा सा शरीक है। वो कौन? जिसको उन्होंने माना, लात को माना, उज्जा को माना, मनात को माना, जिसको उन्होंने अपना देवी देवता मान रखा, बस उसको कहते। तो अपने ख़िलाफ़ वो कुफर की गवाही दे रहे हैं, पढ़ भी रहे हैं तलबिया, और उस तलबिया में शिर्क की बू आ रही है। ये तिर्मिज़ी में रिवायत मौजूद है। तो जब वो तलबिया पढ़ते थे तो इस तरह कहते थे, लब्बैक ला शरीक लक, हम हाजिर हैं, आपने हमें तौफीक दी है तवाफ़ की, उम्रे की, हम हाजिर हैं, आपका कोई शरीक नहीं, इल्ला शरीकन, मगर एक है, हुआ लक, वो आपके मातहत है, तमलिकुहु, अल्लाह तू ही उसका मालिक। ये कहा जा रहा है शाहिदीन अला अनफुसिहिम बिलकुफ्र, एक तरफ अपने ऊपर वो गवाही दे रहे हैं काफिर होने की, और दावा यह है कि हम मस्जिद हराम की तामीर करते हैं। अल्लाह ने फरमाया वो इस तामीर मस्जिद हराम के अहल ही नहीं है। अहलियत तो जब पैदा होती है जब ईमान हो, और ईमान इनके पास है ही नहीं है, तो कुफर की शहादत दे रहे। मा कान लिलमुशरिकीन, मुशरिकों के लिए लायक ही नहीं है कि वो अल्लाह की मस्जिदों को आबाद करें, इस हाल में कि वो अपने ऊपर कुफर की शहादत दे रहे हैं। ये शहादत अलल कुफर उनको ना अहल कर देता है। उलाइक हबितत अमालुहुम, ये तो ऐसे लोग हैं कि इनके सारे अमाल अकारत गए, बेकार हो गए। अब चाहे तामीर मस्जिद कर रहे हों, हाजियों को पानी पिला रहे हों, कुछ और खिदमत कर रहे हों, सब बेकार गई नेकियाँ। तमाम नेकियों की कबूलियत के लिए बुनियादी शर्त है ईमान, और वो इनके पास नहीं। वह फिन्नारिहुम खालिदून, और दोज़ख में ये हमेशा रहेंगे। वह फिन्नारिहुम खालिदून, फिर तामीर मस्जिद का अहल है कौन? अगली आयत ने उसको बयान किया, इन्नमा यअमुरु मसाजिद अल्लाह, अल्लाह की मस्जिदों को तो तामीर वो लोग कर सकते हैं जो अल्लाह पर ईमान रखें, आखरत पर भी ईमान रखें, नमाज कायम करें, ज़कात दें, वलम यख्शा इल्लल्लाह, अल्लाह के अलावा किसी का कोई खौफ न रखते हों, वो हैं तामीर मस्जिद के अहल। अहल का मतलब ये है कि अगर वो तामीर मस्जिद में हिस्सा लेंगे तो अल्लाह के यहाँ ये कबूल होगा। कुफर के साथ अगर करोगे तो बस एक दुनियावी काम है, उसका कोई अजर सवाब नहीं। इन्नमा यअमुरु मसाजिद अल्लाह, अल्लाह की मस्जिदों को तामीर कर सकते हैं या करने के अहल हैं वो लोग जो अल्लाह पर यौम आखरत पर यकीन रखते हैं, व अकाम अस्सलाह, जो नमाज़ कायम करते हैं, व आतस ज़का, ज़कात दें, वलम यख्शा इल्लल्लाह, और अल्लाह के अलावा किसी का कोई खौफ न रखते हों। यहाँ खौफ और डर से मुराद है कि अल्लाह ने जिन अहकाम को हमें हमको जिन अहकाम के लिए पाबंद किया है, यानी फ़राइज़, वाजिबात, कुछ हराम चीज़ों से हमें मना किया है, इनका इर्तिकाब किसी के दबाव से न करें।
महज अल्लाह के लिए। किसी का दबाव पड़ा फ़र्ज छोड़ दिया, किसी का दबाव पड़ा हराम का इर्तिकाब कर दिया, इसका मतलब ये कि तुम गैरुल्लाह का खौफ रखते हो। अल्लाह के अहकाम की बजावरी में और मनहिया से रुकने में किसी का हमें कोई डर नहीं है। जो फ़र्ज़ है हम वो करते हैं, चाहे हमारे सर पर किसी का कोई भी दबाव हो, कोई बोझ हो, हम किसी से नहीं डरते। ये मतलब है। तबीयी एक डर होता है खौफ, जहरीली चीज़ को देख कर डर जाना, सांप को देख कर डर जाना, ये ईमान के मुनाफी नहीं। ये तो पैगम्बरों में भी होता है, मैं कई मरतबा मिसाल दे चुका हूँ। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम तूर पर तशरीफ़ ले जा रहे हैं और वहाँ एक मुकालमा हो रहा है। अल्लाह पूछ रहे हैं उमातिल कभी अमीनी का या मूसा, ए मूसा आपके हाथ में क्या है? फरमाए लाठी है। अल्लाह फरमाए लाठी है ना? हाँ लाठी तो है, इससे पत्थर भी पत्ते झाड़ता हूँ, अपनी बकरियों को हकाता हूँ, टेक लगाता हूँ। सूरह ताहा में है। अल्लाह ताला ने फरमाया जब पूरा यकीन है कि ये लाठी है, ज़रा नीचे डाल दियो। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने लाठी डाल दी नीचे। जैसे ही नीचे डाली तो वो एक अजदा बन गई। तो मूसा अलैहिस्सलाम खौफ के तुम्हारे पीछे भागे। अल्लाह ने आवाज़ लगाई, ला तखफ, डरो नहीं, ये तुम्हारी लाठी है, ये तो हमने मौजज़ा ज़ाहिर किया है जो तुम्हारे हाथों से आगे चलकर ज़ाहिर होने वाला है, पहले तजर्बा करवा दिया आपको ताकि खौफ निकल जाए। तो देखो यहाँ पैगंबर होने के बावजूद वो डर रहे हैं, यह तबीयी खौफ। डरने वाली चीज़ों से डरा जाता है। तबान हर इंसान में ये खौफ होता है, वली में भी होता है, शहीद में भी होता है, सिद्दीकीन में भी होता है, अंबिया में भी होता है, सब में होता है। एक होता है ईमानी खौफ, ईमानी खौफ सिर्फ अल्लाह से, उसी को कहा जाए वलम यख्शा इल्लल्लाह, अल्लाह के अलावा वो किसी का कोई खौफ न रखते हों, ऐसे लोग तामीर मस्जिद के अहल हैं। और जो गैर अल्लाह से भी डरते रहते हों, यानी जब उनको लगता है कि भाई फ़लाँ आदमी मुझे नमाज़ पढ़ूंगा तो मारेंगे, तो वो नमाज़ छोड़ देता है। अगर ये हराम काम नहीं करूँगा तो वो दबाव बनेगा, इसलिए हराम काम कर डालते हैं। तो इसका मतलब गैर अल्लाह का दबाव मान रहा है। तो वलम यख्शा इल्लल्लाह का मतलब हुआ दीन के ऊपर अमल करने में किसी के दबाव से वो दबते नहीं हैं, आज़ादाना अमल करते हैं, किसी को अच्छा लगे या ना लगे। फ़असा उलाइका अन यकूनू मिनल मुहतदीन, बहुत करीब है कि ये लोग हो जाएं अपने अंजाम तक पहुंचने वाले। मुहतदीन राहयाब, राहयाब तो हैं वो, जब भी तो नमाज़ पढ़ रहे हैं, जब भी तो ज़कात दे रहे हैं, जब भी तो तामीर मस्जिद का काम कर रहे हैं। मुहतदीन से मुराद मिनल मुहतदीन इलल जन्नत, अपनी जन्नत तक, कामयाबी तक मुमकिन है कि ये लोग पहुँच जाएँ। अजअलतुम सिकायतल हाज व इमारतल मस्जिदिल हराम कमन आमन बिल्लाहि वल यौमिल आखिर वजाहद फी सबीलिल्लाह ला यस्तवून इंदल्लाह वल्लाहु ला यहदिल कौमज़ ज़ालिमीन। अभी अर्ज़ किया गया था कि कुरैश काफिर मक्का के जो लोग थे, कुफर के बावजूद खाने काबा की खिदमत करते थे, तामीर भी करेंगे, सफाई भी करेंगे, और भी काम करते थे। इसके अलावा उनके एक अहम काम था जिसको बहुत शर्फ़ की बात मानते थे, इज़्ज़त की बात मानते थे, कि हुज्जाज की खिदमत करते हैं। जो हाजी आते थे उनके खाने का निज़ाम करना, उनको पानी पिलाना, ये सब काम भी करते थे। एक मरतबा ये वाक़ पेश आया कि हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु, वो बाद में साहिब ईमान हुए, पहले उन्होंने ईमान कबूल नहीं किया। तो जब ईमान कबूल नहीं किया था उस वक्त की बात है, तो हज़रत अब्बास और शैबा इन दोनों ने हज़रत अली के मुकाबले में अपनी इन खिदमात को बहुत ऊंचा बढ़ा चढ़ाकर बयान किया कि अली हमारे सामने क्या है, हम तो ये काम करते हैं, खाने काबा की तामीर करते हैं, हम हाजी को पानी पिलाते हैं, हम ये करते हैं, वो करते हैं। हज़रत अली के मुकाबले में उस मौके पर ये आयत उतर रही। कुछ लोगों ने, कुछ मुफस्सिरीन इस तरह बयान किया कि बदर के मौके पर, चूँकि बदर के ताल्लुक से वाक़ियात अभी गुजरे हैं सूरह अनफाल में, हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु भी कैदियों में हाथ में आए। आपको मालूम है अभी पीछे तफसीर आ चुकी है, 70 कैदी हाथ में आए थे मुसलमानों के, उन कैदियों में हज़रत अब्बास भी हैं जिन्होंने अभी तक अपने इस्लाम का ऐलान नहीं किया है। मौतकी तो हो गए थे, मुतासिर हो गए थे, लेकिन अभी खुलकर उन्होंने इस्लाम कबूल नहीं किया था, छुपा रखा था। तो कैदियों में वो हाथ में आ गए, तो कुछ मुसलमानों ने लान तान की, तुम इतना समझदार आदमी होकर भी अभी तक खुलकर ऐलान नहीं करते हो, मुसलमान नहीं होते हो। तो हज़रत अब्बास ने फ़ख्रिया तौर पर कहा, अरे तुम्हारे पास कौन सी फालतू चीज़ है, मैं हाजियों को पानी पिलाता हूँ, खाने काबा की तामीर करता हूँ, फला करता हूँ, अपनी नेकियों को बयान किया हज़रत अब्बास ने। तो उस मौके पर आयत नाज़िल हुई, अजअलतुम सिकायतल हाज व इमारतल मस्जिदिल हराम कमन आमन बिल्लाह। तीसरी राय यह है कि मस्जिद नबवी में बैठकर जुमे के दिन बहुत से लोग पहले से आ जाते हैं, तो सहाबा किराम भी कुछ लोग पहले से आए हुए हैं, मिंबर के पास बैठकर नेकियों के दर्जात के बारे में बहस करते हैं, कौन सी नेकी आला है, कौन सा अमल सबसे बेहतर है, कौन सी फला है। हज़रत उमर भी तशरीफ़ फरमा, कुछ लोग बैठे हैं, अभी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबा देने आए नहीं, जुमे का दिन है।
तो किसी न किसी अमल की तरगीब बयान की। फ़न हर काम अच्छा है, हाजी को पानी पिलाना, उनकी खिदमत करना, ये सबसे नेक काम है। किसी ने कहा तामीर हरम, तामीर बैतुल्लाह करना, ये सबसे ऊँचा काम है। किसी ने कुछ कहा, किसी ने कुछ कहा, उस मौके पर आयत उतर रही। मुफस्सिरीन ये कहते हैं कि ऐसे मौके पर ये सब वाकयात पेश आए हुए होंगे, उन सब के बाद ये आयत उतरी है, तो जिसका ख्याल जिस तरफ गया और उनका इस वाक़े की वजह से आयत उतरी, इस वाक़े की वजह से आयत उतरी, इस वाक़े की वजह से आयत उतरी, ये सब ही वाक़यात की वजह से आयत उतरी है। ये सब वाक़यात हुए हैं एक एक करके, फिर ये आयत नाज़िल हो रही है। तो मुफस्सिरीन का रुझान कभी इस वाक़े की तरफ जाता है कि ये वाक़े पेश आया था इसलिए आयत उतरी, किसी का ये वाक़े पेश आया था इसलिए आयत उतरी, लेकिन खुलासा ये निकलता है कि इन सब बातों के बाद ये आयत उतरी थी, तो सारे वाक़यात ही इस आयत के ज़िम्न में आ जाएंगे। तो कुरान ने यह राज खोला कि सबसे अहम और बड़ी नेकी क्या होती है। अजअलतुम सिकायतल हाज व इमारतल मस्जिदिल हराम, क्या तुम लोगों ने हाजियों के पानी पिलाने को व इमारतल मस्जिदिल हराम और मस्जिद हराम की तामीर को बराबर करार दे दिया है। मन उस शख्स के, काफ का तर्जमा बराबर किया मैंने, बराबर करार दे दिया है मन उस शख्स के जो अल्लाह पर ईमान लाए, आखरत पर ईमान लाए, वजाहद फ़ी सबीलिल्लाह और राह खुदा में जिहाद करे। यहाँ जो नेक अमल आया वो जिहाद फ़ी सबीलिल्लाह, इसलिए कि ईमान बिल्ला और ईमान बियोमिल आखिर ये तो ईमानियात में चला गया। ईमान के बाद सबसे ऊंचा काम यहाँ बयान किया गया, वजाहद फ़ी सबीलिल्लाह, जिहाद फ़ी सबीलिल्लाह। तो गोया अब जवाब ये बनेगा, क्या तुमने हरम की ज़ाहरी तामीर को, हाजियों की खिदमत कर लेने को जिहाद फ़ी सबीलिल्लाह के बराबर करार दिया है? यानी नहीं, बराबर नहीं हो सकते, जिहाद फ़ी सबीलिल्लाह इनसे बढ़कर है। आगे नीचे खबर आएगी, उलाइका अअज़मु दरजतन इंदल्लाह, नीचे आ रहा है। तो एक काम तो है मस्जिद की सफाई, झाड़ू पोछा लगाना, एक काम तो ये था। दूसरा काम ये कहीं मरम्मत की ज़रूरत है, इसमें मरम्मत कर ली, मुसाफिर आए उनके लिए बिस्तर बिछा दिया, खाना खिला दिया, पानी पिला दिया। अल्लाह फरमा रहे इन नेकियों को तुम क्या बराबर करते हो राह खुदा में जाकर इलाए कलिमतुल्लाह के लिए लड़ना, और कभी शहादत भी नसीब हो जाती है, आदमी अपनी खून ही अल्लाह के लिए कुर्बान कर देता, क्या इन नेकियों को उनके बराबर करते हो? ला यस्तवूना इंदल्लाह, अल्लाह के नज़दीक ये बराबर नहीं है। बड़ी कुर्बानी जिहाद फ़ी सबीलिल्लाह, ये तो घर पर रहकर काम कर रहे हो, तो खिदमत कर दी, किसी मेहमान को खाना खिला दिया, नेकी है, इनकार नहीं नेकी का, लेकिन ये इतनी बड़ी नेकी नहीं है जो जिहाद के मुकाबले में काबिल फजीलत हो। इनके मुकाबले में जिहाद सबसे बड़ी चीज़ है। अब यहाँ रुक कर समझो, किसी भी नेक अमल का छोटा होना, बड़ा होना, अफजल होना, ये वक्त और माहौल के एतबार से तब्दील होता है। जिस वक्त जिस काम की ज़्यादा अहमियत है उसके मुतालिक दर्जा बढ़ जाएगा, मुतालिक यानी समझ रहे हैं, काम का और मौका का लिहाज किया जाएगा। जिस वक्त इस्लाम कमज़ोर था और इलाए कलिमतुल्लाह के लिए कुर्बानी की ज़रूरत थी, घर से बाहर निकल कर जाएँ, काफिरों से मुकाबला करें, रोड़ों को हटाएँ, उस वक्त जिहाद फ़ी सबीलिल्लाह सबसे आला नेकी थी। यही वजह है अहादीस में बेशुमार सवालात हैं, अय्युल अमाली अफजल, अय्युल अमली अफजल, अय्युल इस्लामी अफजल, इस तरह अलग नबी बेहतरीन अमल क्या है, अलग नबी इस्लाम में सबसे खूबसूरत काम क्या है, मुख्तलिफ सवालात इस तरह किए, और हर मरतबा आपने जवाब अलग दिया है। अगर एक ही चीज़ अफजल है तो एक ही रहनी चाहिए हमेशा। जब अगर यूँ सवाल किया जाए अय्युल अमाली अफजल, सबसे बेहतर अमल क्या है, तो कभी तो आपने जवाब दिया अल इकामतुस्सलाह, नमाज कायम करना। फिर यही सवाल कभी और हुआ 10-20 दिन महीने के बाद, अय्युल अमाली अफजल, सबसे बेहतर अमल क्या है, तो आपने फरमाया अल हुब्बु फिल्लाह, अल्लाह के लिए मोहब्बत करना। फिर कभी सवाल हुआ अय्युल अमाली अफजल, अल्लाह के नबी सबसे बेहतर काम क्या होता है, तो जवाब ये आ रहा है अल जिहाद फ़ी सबीलिल्लाह, राह खुदा में जाना। फिर कभी सवाल हुआ यही वाला सवाल अय्युल अमाली अफजल, सबसे बेहतरीन नेकी क्या है, बिर्रुल वालिदैन, माँ बाप के साथ हुस्न सलूक करना, तो जवाब बदलता जा रहा है। इसे मुहद्दिसीन ने यह कायदा निकाला कि मौका और महल के एतबार से या अफराद के एतबार से नेकियों के दर्जे बदल जाते हैं। किसी आदमी के लिए कोई अमल ज़्यादा बेहतर है, किसी दूसरे आदमी के लिए दूसरा अमल ज़्यादा बेहतर है। मसलन एक आदमी है जो नहायत कमज़ोर है, ज़ईफ़ है, वो दूसरों के लिए बोझ बनेगा, कुछ काम नहीं कर पाएगा, तो उसके लिए जिहाद अफजल नहीं है, तो औरों के लिए मुसीबत बनेगा, इसको उठा के लेके चलो, इसको रखो, फना करो, वो अपने घर पर रहे, माँ की खिदमत कर, ये अफजल है तेरे लिए। हालात के एतबार से फ़र्क पड़ेगा। इसको एक वाक़े से समझो, पहले भी मैंने सुनाया था एक बयान में आपको, किसी इलाके में एक बहुत बड़े मालदार रहते थे,
बहुत मालदार आदमी था, लेकिन नमाज का पाबंद, तस्बीहात का पाबंद, अवाबीन का पाबंद, मस्जिद में ज़्यादा देर तक बैठा रहना, ये नेकी भी उसमें थी। वहाँ कोई आलिम, कोई मुहद्दिस, कोई शेख वहाँ पहुँचा तो गांव के लोगों ने इस मालदार की तारीफ़ की, जी साहब बहुत मालदार है लेकिन बड़ा दीनदार भी है, अवाबीन भी पढ़ता है, माशाल्लाह तिलावत भी करता है, और ये देखो फ़ला काम भी करता है, फ़ला काम भी करता है। तो वो शेख, वो आलिम मुस्कुराए और क्या कह रहे हैं, बेचारा अपना काम छोड़कर दूसरों का काम करता है, अपना काम छोड़कर दूसरों का काम करता है। क्या मतलब है इसका, अल्लाह ने इसको माल दिया है, मालदार बनाया है, तो इसका काम ये है कि इलाके के, गांव के, बस्ती के जो ज़रूरतमंद हैं उनको ढूंढ ढूंढ कर उनकी ज़रूरत पूरी करें। किसी को इलाज की ज़रूरत है, इलाज करवाए, किसी के यहाँ फाका चल रहा है उसके यहाँ खाने पीने का इंतज़ाम करें, किसी को कोई और ज़रूरत है उसकी वो ज़रूरत पूरी करें। इसके मुकद्दर में ये वाली नेकी है, अल्लाह ने जब पैसा दिया है तो माल के ज़रिए ये दीन का काम करे, ये इसका मुकद्दर है। उसको छोड़कर लगा हुआ नवाफिल पढ़ने में, तस्बीह पढ़ने में, ये तो गरीबों का काम है, जो माल नहीं बांट सकते, लोगों की खिदमत नहीं कर सकते, वो बैठ के नफिल पढ़ लेते हैं बेचारे, वो तस्बीहात पढ़ लेते हैं। इसलिए वो बुज़ुर्ग फरमा रहे अपना काम छोड़कर दूसरे का काम कर रहे हैं। इससे समझे आप, अब इस मालदार के लिए सबसे बड़ी नेकी है गरीबों की खिदमत करना, इसके लिए बड़ी नेकी नफिल पढ़ना नहीं है, पढ़े मौका है तो पढ़े, लेकिन सबसे अहम काम इसके हक में क्या है, गुरबा की इमदाद करना। और जो कल्लाश है, फ़कीर है, उसके पास इमदाद करने के लिए कुछ है ही नहीं, वो क्या इमदाद करेगा, उसके लिए ये भी नमाज़ पढ़ लिया कर, अल्लाह के सामने तौबा कर लिया कर, इस्तिग़फ़ार कर लिया कर। तो ये माहौल और इलाका ऐसे ही अफराद के एतबार से नियतियों के दर्जे कम ज़्यादा होते हैं। यहाँ हमें और आपको समझने की ज़रूरत है, दीन के बहुत शोबे हैं। अगर कोई आदमी अपने आप को किसी शोबे से मुतालिक किया हुआ है और उसमें वो बहुत इन्हिमाक रखता है और उस शोबे को, उस शख्स की खिदमत की ज़रूरत है, तो दूसरे शोबे वाले उसे ये इसरार नहीं कर सकते कि आप ये काम छोड़कर हमारे काम में भी जुड़ जाइए, हमारे काम में भी वक्त दे दीजिए। गलत, उसके लिए यही काम अहम, समझ गए यहाँ। जो आदमी बहादुर है, ताकतवर है और मैदान जिहाद का वो शहसवार है, उसके लिए जिहाद अफजल है। जो मालदार है उसके लिए गुरबा की इमदाद करना अफजल है। जो हर तरह से कमज़ोर है उसके लिए नवाफिल पढ़ना अफजल है। ऐसे ही एक मुहद्दिस वक्त है, वो हदीस पढ़ने में, पढ़ाने में, हदीस की शरह करने में, तलबा को पढ़ाने में मशगूल है, उसके लिए यही उसका अहम काम है। अब अगर उसको हमारे जमात के साथ ही, दूसरे लोग के साथ, आप भी चिल्ले लगा लिया करें, आप भी 4 महीने लगा लिया करें, ये भी एक कुफरी की बात है। उसके लिए वही अहम काम, एतराज़ मत समझ रहे इसको, कभी तुमको यारी मौल साहब जमात के ख़िलाफ़ बोल रहे, नहीं, समझने की कोशिश करो। जैसे वो मालदार आदमी है, अगर वो तस्बीहात में लगता है, नवाफिल में लगता है, तो क्या कहा था, अपना काम छोड़ के दूसरे काम कर रहे हैं, उसके लिए वही मुनासिब। ऐसे ही अल्लाह ताला ने लोगों में सलाहियतें अलग अलग रखी हैं। एक आदमी वो है जिसकी खिदमत की ज़रूरत है हदीस में, वो बहुत फनकार आदमी है, हदीस की बारीकियों से वाकिफ, उसके लिए वही काम अहम है। अगर ये इस काम को छोड़ देगा, दूसरा कोई अहल भी नहीं जो इस काम को कर सके, तो ये तो ये इल्म तो मर जाएगा, ये फ़न तो दब जाएगा, कौन करेगा इस काम को। एक मिसाल दें, जैसे शेख यूनुस रहमतुल्लाह अलैह, अभी 2-4 साल पहले इनका इंतकाल हुआ है, हिंदुस्तान में सबसे बड़े मुहद्दिस थे। लोगों का ख्याल था कि हिंदुस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश में उनसे ज़्यादा कोई हदीस का जानने वाला नहीं। उनका ओढ़ना बिछोना, रात और दिन बस हदीस हदीस, बुखारी पर उन्होंने हाशिए लिखे हैं, सब नोट लिखे हैं, यहाँ तक कि हाफिज़ इब्न हजर अलैहि रहमा, इब्न हजर का मतलब क्या होता है, इब्न माने बेटा, हजर माने पत्थर, इब्न हजर पत्थर का बेटा, तो पत्थर की औलाद थोड़ी होती है, लेकिन उसका मतलब ये था कि इब्न हजर जिस हदीस के बारे में कोई राय रख दें वो पत्थर की लकीर है, इसलिए नाम पड़ गया उनका इब्न हजर। आखिरी बात इब्न हजर ने कह दिया, तो आखिरी बात, वो इतने माहिर थे इब्न हजर। शेख यूनुस रहमतुल्लाह अलैह ने बाज़ मकामात पर इब्न हजर की भी गलतियाँ पकड़ी, ऐसा इल्म अल्लाह ताला ने उनको दिया था, सारे उलमा मुत्तफिक थे। अब अगर उनसे कहा जाए हजरत आप भी 4 महीने लगाओ, तो बेवकूफ़ी है कि नहीं। अगर वो 4 महीने में चले जाएँगे तो ये जो अहम खिदमत उन्होंने अंजाम दी थी, यतीम हो जाएंगी, इन कामों को कौन करेगा, दूसरा तो कर ही नहीं सकता, अल्लाह ने उनको ये सलाहियत ही नहीं दी। ये समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, ऐसे कोई आदमी एक बड़ा इदारा चलाता है और उसकी खिदमत को वो इदारा बज़ाहिर मोहताज है, उसके बगैर उसको कोई संभाल नहीं सकता है, तो उसको इस दरमियान में खलल नहीं दिया जा सकता कि आप इस काम को छोड़ो, इधर भी आ जाया करो, जितना वक्त दे दें फबी है, बहुत अच्छी बात, दुआओं से आपके साथ हैं, कभी कभी शरीक भी हो जाते हैं, लेकिन मुस्तकिल इस काम को छोड़कर आप उधर ले जाएंगे, ये गलती हो जाएगी। ये कुरान हमें इशारा दे रहा है कि नेकियों के दराजात हैं, अफराद के एतबार से भी फ़र्क पड़ता है, माहौल और मुलाकात इलाके के एतबार से भी फ़र्क पड़ता है, सलाहियतों के एतबार से भी फ़र्क पड़ता है। बेशक तामीर मस्जिद एक नेक काम है,
हाजियों की खिदमत करना भी एक नेक काम है, लेकिन उस वक्त जिहाद फी सबीलिल्लाह की ज़रूरत थी, तो उस वक्त जिहाद फी सबीलिल्लाह में जाना ही इनके मुकाबले में ज़्यादा बड़ा काम था। इसको समझा रहा हूँ मैं आपको। अजअलतुम सिकायत अलहाज, क्या तुम लोगों ने हाजियों के पानी पिलाने को, व इमारत अल मस्जिद अल हराम और मस्जिद हराम की तामीर को, कमन आमना उस शख्स के बराबर करार दे दिया है जो अल्लाह पर यौम आखरत पर ईमान रखता हो, ये तो बुनियाद हो गई, वजाहद फी सबीलिल्लाह और अल्लाह के रास्ते में जिहाद करता हो। तकाबुल यहाँ से है, सिकायत अल हाज व इमारत अल मस्जिद अल हराम व जिहाद फी सबीलिल्लाह। तो तामीर मस्जिद और सिकाय हाज, हाजियों को पानी पिलाना, क्या तुमने इन दोनों को बराबर कर दिया है जिहाद फी सबीलिल्लाह के? बराबर नहीं है। मौका उस वक्त जिहाद का है, तो जिहाद सबसे अफजल है। ला यस्तवून इंदल्लाह, अल्लाह के नज़दीक ये दोनों बराबर नहीं हो सकते। वल्लाहु ला यहदी अल-क़ौम अज़-ज़ालिमीन, और अल्लाह ताला ज़ालिम लोगों को सच्चाई की तरफ रहनुमाई नहीं करता है। जो इंसाफ पसंद होते हैं, जो मुअतदिल मिजाज होते हैं, उनके सामने ही रास्ते खुलते हैं कि क्या सच्चाई है, क्या बातिल है, किस चीज़ की अहमियत है, किसकी नहीं है। जो हट धर्म होते हैं, उनके सामने राह नहीं खुलती। वल्लाहु ला यहदी अल-क़ौम अज़-ज़ालिमीन। अल्लदीन आमनु व हाजरु व जाहदु फ़ी सबीलिल्लाह, इसी बयान की मज़ीद वजाहत। वो लोग जो ईमान ले आएँ, व हाजरु और हिजरत भी कर जाएँ, कब? अपने वतन में रहकर उनको दीन पर अमल करना दुश्वार है, रुकावटें हैं, तो वो वतन को छोड़ें और कहीं जाकर अल्लाह का हुक्म कायम करें। तो वो लोग जो ईमान लाएँ, हिजरत करें, व जाहदु फ़ी सबीलिल्लाह, राह खुदा में जिहाद भी करें, अपनी जान और माल से भी, अमवालिहिम अनफुसिहिम, माल भी लगा रहे हैं, जान भी लगा रहे हैं, अअज़म दरजतन इंदल्लाह, ऐसे लोग अल्लाह के नज़दीक दर्जे में ज़्यादा बड़े हैं। नेकी वो भी है, लेकिन ये ज़्यादा बड़ी नेकी है उस वक्त के तकाज़े से। वउलाइका हुमुल फाइज़ून, ऐसे लोग ही असल कामयाब हैं। जो यूँ पहचान लें किस वक्त किस काम की अहमियत है, कौन सा काम करना चाहिए, मेरी सलाहियत के मुआफ़िक मुझे लिए कौन सा काम ज़्यादा मुनासिब है। युबशिरुहुम रब्बुहुम बिरहमतिम मिन्हु वरिज़वान व जन्नातिन, तीन चीज़ों की बशारत इन लोगों के लिए जो ईमान लाएं, फिर हिजरत करें, राह खुदा में जिहाद करें। इन लोगों को इनका रब बशारत देता है अपनी रहमत की कि अगर कुछ ख़ताएँ हो जाएंगी माफ़ करूँगा। व रिज़वान, खुशनुदी, ऐलान है खुशनुदी अल्लाह ताला की तरफ से, मैं इनसे राज़ी हूँ। व जन्नातिन, और इनका रब इनको खुशखबरी देता है ऐसे बागात की, लहुम फ़ीहा, जिसमें इनके लिए नईम मुकीम, दायमी नियामतें हैं। रब्त यानी जोड़ मिलाना, जो लोग ईमान लाएँ, हिजरत करें, अल्लाह के रास्ते में जिहाद करें, इनको इनका रब बशारत सुनाता है अपनी तरफ से रहमत की। बिरहमति मीन, इसको मुकद्दम किया है कि कोई भी अमल करने वाला चाहे जितनी कोशिश कर ले, अमल में कुछ न कुछ कोताही कमज़ोरी रह जाएंगी, अल्लाह ने कहा मैं माफ़ कर दूँगा, करो अपनी इस्तेआत और अपनी ताकत के बकदर करो। तुमने खूब जोर लगा लिया फिर भी अल्लाह की मर्ज़ी के मुआफ़िक नहीं हो पाएगा, इसलिए अल्लाह क्या करें, युबशिरुहुम रब्बुहुम बिरहमति मिन, मैं ऐसे लोगों को अपनी बशारत, अपनी रहमत की बशारत देता हूँ। इन लोगों के लिए रहमत है जो हाथ पर हाथ रख कर बैठे हुए करें ही नहीं, और नहीं अल्लाह बहुत रहीम है, ये बेवकूफ़ी है। अपनी इस्तेआत और ताकत के बकदर पहले दीन पर अमल करो, लेकिन पूरी कोशिश के बावजूद भी तुम ऐसा नहीं कर पाओगे जैसा अल्लाह चाहता है, तो अब अल्लाह क्या कह रहा है, मेरी रहमत की बशारत इनको सुनाओ, मैं दरगुजर करूँगा, पहले अपनी चीज़ से कोशिश करें। वरिज़वान, और इनका रब इनको खुशखबरी सुनाता है खुशनुदी की कि अल्लाह राज़ी हो जाएगा। व जन्नात, ऐसे बागात की जिसमें इनके लिए दायमी नियामतें हैं, नईम मुकीम, जन्नत और जन्नत की सारी चीज़ें जो भी मिलेंगी जन्नतियों को, वो सब दायमी हैं, उनमें फना नहीं है। मसलन जन्नत एक ऐसा मेहमान खाना है जो यूँ नहीं है भाई तुम 10 साल रह रहो फिर उसके बाद छोड़ देना, इसको मिलेगा तो हमेशा के लिए मिलेगा। जन्नत में आदमी जाएगा तो जवानी की हालत में जाएगा, हमेशा जवान ही रहेगा, बूढ़ा नहीं होगा, हदीस हम सब बयान आया हुआ। तो नईम मुकीम का मतलब है जन्नत में जो कुछ भी जन्नतियों को मिलेगा वो हमेशगी के लिए है, उसमें कोई फतूर कमज़ोरी ज़ौफ़ नहीं है। 33 साल की उम्र में जन्नत में दाखिल होंगे तो हमेशा 33 साल के ही रहेंगे। अब ऐसा नहीं कि 34 साल के हो गए, 35 साल के हो गए, दाढ़ी में सफ़ेद बाल आने शुरू हो गए और डरने लगने लगा 40 होते होते सफ़ेद हो गए, ये सब तब्दीली नहीं। जो कुछ है वो दायमी है, जवानी में गए तो हमेशा जवान रहेंगे। नियामतें मिली हैं, वहाँ हूर मिली हैं, बागात मिले हैं और अच्छी नियामतें मिली हैं, वो हमेशा उनका एक सिलसिला कायम रहेगा। ऐसा नहीं 2-4 साल में पानी खुश्क हो गया साहब, ये अब जगह छोड़ो कहीं और जाओ, मिलेगा, जो चीज़ मिलेगी दायमी, नईम मुकीम।
خالدین فیہا ابدا, اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. خلود لمبے زمانے تک ٹھہرنے کو کہتے ہیں, لیکن اس میں شبہ ہو سکتا تھا لمبے زمانے کے بعد ہو سکتا جنت چھن جائے, اس لیے ابدن کا لفظ بھی بڑھا دیا. خالدین فیہا ابدا, ہمیشہ ہمیشہ ہی اس میں رہیں گے. اگر صرف اتنا ہوتا خالدین فیہا اور قرآن میں کہیں ابدن نہ ہوتا تو یہ ڈر لگا رہتا پتنی جنت کب چھن جائے گی اور کب ہمیں محروم کر دیا جائے گا. اس لیے اللہ نے اس شک کو بھی دور کر دیا ابدن, اس لیے کہ عربی زبان میں خالدین لمبے زمانے تک کس چیز کے رہنے کے لیے بھی بولتے ہیں خلود, اس لیے ابدن کی قید لگائی اللہ نے. دھوکے مت رہنا, تمہاری زبان تم جانو لیکن اللہ کی جو زبان ہے وہ یہ ہے کہ ہمیشہ ہمیشہ جنت میں رہو گے, وہاں سے باہر نہیں آؤ گے. ان اللہ عندہ اجر عظیم, بے شک اللہ کے یہاں عظیم اجر اور ثواب ہے, بڑا ثواب ہے. یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا آباءکم وإخوانکم اولیاء ان استحبوا الکفر علی الایمان, پیچھے سے جوڑ ملاؤ. کیا کہا گیا؟ مشرکوں سے اعلان بے تعلقی کر دو کہ ہمارا تمہارا کوئی تعلق نہیں, اگر تم شرک میں ہو تو ہم تمہاری اولاد نہیں, ہم تمہارے باپ نہیں, ہم تمہارے بھائی نہیں, ہمارا رشتہ الگ ہے. یعنی اخوت اگر قائم ہوگی تو وہ اسلام کے بلبوتے پر ہوگی, اب اس طرح خونی رشتوں سے نہیں. انقطاع کا اعلان کروایا گیا تھا, اسی مضمون کو دوبارہ مؤکد کیا جا رہا ہے. یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والو, لا تتخذوا آباءکم وإخوانکم, اپنے باپوں کو اپنے بھائیوں کو دوست نہ بناؤ. ان استحب الکفر علی الایمان, اگر وہ کفر کو ایمان پر پسند کرتے ہیں, یعنی وہ کفر پر جمع رہے, کفر ان کو اچھا لگتا ہے, تو کفر کے ہوتے ہوئے تم ان کو اپنا دوست نہ بناؤ, ان سے رشتہ ناطے قائم مت کرو, انقطاع ہو گیا تمہارا ان کا. یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والو, لا تتخذوا, نہ بناؤ, آباءکم اپنے آباء و اجداد کو, و اخوانکم اپنے بھائیوں کو بہنوں کو سب آئیں گے, اولیاء, نہ بناؤ اپنا گہرا دوست قلبی تعلق والا, ان استحبوا, اگر وہ پسند کرتے ہوں کفر کو ایمان کے مقابلے میں. ہاں اگر ان میں بھی ایمان ہے تو وہ تمہارے ایمانی بھائی ہیں, خونی بھائی بھی ہیں, رشتہ دار بھی ہیں. ومن یتولہم منکم, اور جو تم میں سے ان کو ولی بنائے گا, دوست بنائے گا, فاولئک هم الظالمون, تو وہ ظالم لوگ ہیں, وہ منافق لوگ ہیں, وہ پکے نہیں ابھی امتحان میں آزمائش میں پورے نہیں. قل ان کان آباؤکم و ابناؤکم و اخوانکم و ازواجکم و عشیرتکم, بہت فیصلہ کن آیت آ رہی ہے اور بہت سبق لینے والی, ہمارے اور آپ کے ایمان کو جھنجھوڑنے والی, ہم خود اپنا ایمان کا جائزہ لے سکتے ہیں. ایک کسوٹی آ رہی ہے, اس کا شان نزول یہ ہے. کیوں آیت نازل ہوئی, پس منظر کیا ہے؟ جب ہجرت فرض ہوئی ہے تو اکثر مسلمانوں نے ہجرت کی ہے, چلے گئے مدینہ, پہلے حبشہ چلے گئے, حبشہ سے مدینہ آ گئے, کچھ ڈائریکٹ مکہ سے مدینہ چلے گئے. لیکن کچھ لوگ ایسے تھے کہ جب انہوں نے ہجرت کا ارادہ کیا تو ان کے بچوں نے, ان کی بیویوں نے, رشتہ داروں نے ان کو جانے نہیں دیا, رونے لگے, چلانے لگے, ہم تمہارے بغیر کیسے رہیں گے. تو ماں باپ کی محبت نے, اولاد کی محبت نے, رشتہ داروں کی محبت نے ان کو روک لیا, ان کے پاؤں باندھ دیے اور وہ ہجرت نہیں کر سکے. اس موقع پر یہ آیت اتر رہی ہے کہ ان سے کہہ دو اگر تمہارے نزدیک ماں باپ, بہن بھائی, خاندان, تمہاری اولاد, تمہاری تجارت اللہ اس کے رسول کے مقابلے میں زیادہ محبوب ہے, اللہ اس کے رسول کے مقابلے میں یہ چیز زیادہ پسندیدہ ہے تمہارے نزدیک, تو ابھی تم ایمان میں کامل نہیں ہو, اللہ کے عذاب کا انتظار کرو. اس کو دو لفظوں میں حضرت تھانوی نے یوں بیان کیا, تعلق مع الخلق, مخلوق کے ساتھ تعلق. اب مخلوق میں کون ہے؟ باپ بھی آئے گا, بیٹا بھی آئے گا, بیٹی بھی آئے گی, پوتے پاتی بھی آئیں گے, نواسے بھی آئیں گے, سب آتے ہیں. مع الخلق, تعلق مع الخلق, مخلوق کے ساتھ تعلق. ایک ہے تعلق مع الخالق, اللہ کے ساتھ تعلق. تعلق مع الخلق کے مقابلے میں تعلق مع الخالق کی رعایت زیادہ اہم ہے. یہ حضرت تھانوی کے لفظ ہیں, چونکہ ان کی اردو بھی ایسی ہے جیسے عربی, اس کے لیے زور لگانا پڑتا سمجھانے کے لیے اور سمجھنے کے لیے. پرانے زمانے کے بڑے عالم تھے تو اس زمانے کی یہ اردو ہے, بہت ہلکا کر کے بتا رہا ہوں جب بھی مشکل ہو جاتا ہے. وہ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ اللہ کے تعلق کی زیادہ اہمیت اور رعایت کی جائے گی بمقابلے دنیا والوں کے تعلق. جہاں اللہ کا تعلق کا تقاضا ہوگا وہ ہمیں مقدم رکھنا ہے, اس کو پورا کرنا ہے. ماں باپ سے تعلق رکھو, محبت رکھو, بیوی سے محبت رکھو, بچوں سے محبت رکھو, منع نہیں ہے شریعت میں. لیکن جب اللہ رسول کا حکم آ جائے اور اس کی وجہ سے اس تعلق کو قربان کرنا پڑے تو کر جاؤ, یہ ہے ایمان کامل. اور اگر ان کی محبت کی وجہ سے اللہ کا کوئی حکم ٹوٹ جاتا ہے تو ایمان ناقص ہے.
कमज़ोर ईमान है, यह आयत का खुलासा। तो हम लोग इसी बीमारी में मुबतला हैं। जब ताल्लुक मिसाल तौर पर इलाके मिसाल दो, जब रिश्ते का मौका आता है, ब्याह शादी का मौका आता है, तो आप सुन्नत के मुताबिक करना चाहते हैं लेकिन घरवाली नहीं करने देती, या दादा परदादा नहीं करने देते, तो आप क्या कहें? भाई चलो बूढ़े बड़ा या की मान लियो, बूढ़े बड़े की मत मानो, अल्लाह की मानो। ला ताअत लि मखलूकिन फी मासियतिल खालिक, जहाँ अल्लाह की नाफरमानी लाजिम आती हो वहाँ किसी मखलूक की बात नहीं मानी जाएगी, चाहे वो मखलूक शेख हो, चाहे वो मखलूक कोई वली हो, चाहे वो मखलूक बाप हो, चाहे कोई और हो। मखलूक की इताअत वहीं तक करेंगे जब तक अल्लाह की नाफरमानी ना हो। जब अल्लाह की नाफरमानी हो रही हो, अब किसी की नहीं मानी जाएगी, अल्लाह की मानी जाएगी। यह है ईमान कामिल। कुल इन काना आबाउकुम, ए पैगंबर आप फरमा दीजिए, इन काना आबाउकुम, अगर तुम्हारे बाप, व अबनाउकुम तुम्हारी औलाद, व इख्वानुकुम तुम्हारे भाई, व अजवाजुकुम तुम्हारी बीवियाँ, व अशीरतुकुम तुम्हारे कुनबे, व अमवाल और तुम्हारे माल, इक्तरफ्तुमूहा जिनको तुमने कमाया है खेत के ज़रिए, दुकान के ज़रिए, किसी चीज़ के ज़रिए कमाया तुम्हारे माल, व तिजारतुन तुम्हारा कारोबार, तख्शौन कसादहा जिसके मंदे होने का तुम्हें डर लगा रहता है, मंदा होना, सस्ता होना, व मसाकिन और वह रहने सहने की जगहें जिनको तुम पसंद करते हो, अगर ये सब चीज़ें अहब इलैकुम तुम्हारे नज़दीक ज़्यादा महबूब हैं, मिन अल्लाह अल्लाह के मुकाबले में, व रसूल इसके रसूल के मुकाबले में, व जिहादिन फ़ी सबीली अल्लाह के रास्ते में जिहाद करने के मुकाबले में, अगर ये ज़्यादा महबूब हैं, फ़तरब्बसू तो इंतज़ार करो, किस चीज़ का? पकड़ का, अजाब का। हत्ता यअती बि अम्रिल्लाह, हत्ता यअती अल्लाह बि अम्री, यहाँ तक कि अल्लाह अपना हुक्म भेज दे। हुक्म से मुराद वही अजाब, क्या फिर ये तुम्हारा ईमान अल्लाह को अभी पसंद नहीं है। आसान हो गया कि नहीं पत्नी में आपको समझा पाया कि नहीं? यानी अल्लाह की मोहब्बत, अल्लाह का हुक्म मुकद्दम है अपनी ज़ाती ज़रूरियात पर भी, ख़ानदानी ज़रूरियात पर भी, ख़ानदान के ताल्लुकात पर भी। मुकद्दम अल्लाह का ताल्लुक है, अल्लाह का हुक्म है, उसके लिए चाहे जो कुर्बानी देनी पड़े, ये अल्लाह का हुक्म हमारे ऊपर आया हुआ। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु हाज़िर हुए और कहने लगे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अंत अहब्बु इलैया, आप मुझको सबसे ज़्यादा महबूब हैं सिवाय मेरे। हज़रत उमर की बहुत मशहूर बात है, ऐ अल्लाह के नबी आप मेरे नज़दीक सारी दुनिया से ज़्यादा महबूब हैं सिवाय मेरे, मुझको ख़ुद अपनी ज़ात से, अपनी जान से ज़्यादा मोहब्बत है, लेकिन औरों के मुकाबले में आप सबसे अजीज़ हैं, आप सबसे ज़्यादा महबूब हैं। तो हुज़ूर ने फरमाया, अभी तुम्हारा ईमान पूरा नहीं है, अभी तुम्हारा ईमान कामिल नहीं है। तो हज़रत उमर को तो पसीना आ गया, वो मेरा ईमान पूरा नहीं है फिर किसका? मैं अशरे मुबशरा में से हूँ, जन्नत मेरे लिए सुनाई, खुशखबरी सुनाई गई है, और यूँ कहा गया है कि अगर कोई नबी होता तो उमर होता, अभी उमर का ही ईमान पूरा नहीं हो रहा तो और किसी का क्या होगा? फिर उन्होंने गौर किया, दिमाग लगाया, कहने लगे, नहीं नहीं अल्लाह के नबी, आप भी मेरे नज़दीक खुद मेरी जान से ज़्यादा अजीज़ हैं। अब मुझे समझ में आ गया कि मेरी जान भी मुझे इतनी महबूब नहीं है जितना आप हैं। कैसे समझ में आ गया? कि जब आप कहते हैं जाओ जिहाद में लड़ने के लिए, तो हम चले जाते हैं, अपनी जान कुर्बान करने के लिए तैयार हो जाते हैं। तो गोया मैं अपनी जान आपके लिए कुर्बान कर रहा हूँ। अगर आप मेरे नज़दीक महबूब ना होते, मेरी जान मुझे महबूब होती, तो मैं अपनी जान को क्यों मारते वहाँ ले जाके? मालूम हुआ कि आप मेरे नज़दीक ज़्यादा महबूब। समझ में आ गया, तो फरमाया अब तेरा ईमान पूरा हो। तो अपनी जान से भी, हदीस में भी आया हुआ, ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकूना अहब्ब इलैहि मिन वालिदिहि व वलदिहि वन्नासि अजमईन, तुम में से कोई आदमी ईमान कामिल नहीं रखता, न मोमिन कामिल हो सकता है, जब तक के मैं उसके नज़दीक, रसूल फरमा रहे, जब तक के मैं उसके नज़दीक ज़्यादा महबूब ना हो जाऊँ खुद उसके बाप से, उसकी औलाद से और तमाम लोगों से, माँ बाप, औलाद और तमाम इंसानों के मुकाबले में, जब तक रसूल की ज़ात ज़्यादा पसंदीदा और महबूब ना हो जाए, उस वक्त तक तुम में से कोई ईमान कामिल वाला नहीं है। लेकिन मोहब्बत के दो दर्जे हैं, एक होते हुब्बत तबीई तबअन मोहब्बत होना, जैसे बाप को अपनी औलाद से मोहब्बत होती है, एक तबीई और फितरी मोहब्बत है, शोहर को अपनी बीवी से मोहब्बत होती है, बीवी को अपने शोहर से मोहब्बत होती है, ये तबीई मोहब्बत है, ठंडा पानी अच्छा लगता है, ये तबीई मोहब्बत है। एक होती ईमानी मोहब्बत, यहाँ जो कहा जा रहा है, यहाँ कौन सी मोहब्बत मुराद है? मुहद्दिसीन का हुब्बत तबीई से मना नहीं किया जा रहा, बाप को अपने बेटे से मोहब्बत होनी ही चाहिए और रहती है, शोहर को अपनी बीवी से मोहब्बत होती है और होनी ही चाहिए, बीवी को अपने शोहर से मोहब्बत होती है और होनी ही चाहिए, इनकार नहीं कर रही शरीयत, रखो मोहब्बत। लेकिन यहाँ मुराद है
हुब ईमानी, मोहब्बत ईमानी, यानी जब तकाजा पैदा हो जाए, मुकाबले की कोई सूरत आ जाए, उस वक्त आदमी अल्लाह और रसूल की बात को ज़्यादा अहमियत दे दे, औलाद की और बीवी की और शोहर की बीवी बातों को नीचे कर दे। बस ये हुब ईमानी, अल्लाह इसको देखना चाहता है। जब तकाजा आ जाए, जब तकाजा आ जाए, उस वक्त देखा जाएगा कि पलड़ा किधर झुक रहा है। एक मिसाल दूँ, बेपनाह मोहब्बत है किसी को अपने बच्चों से, अपने माँ बाप से, अपनी औलाद से, लेकिन अमीरुल मोमिनीन की तरफ से या उस ज़माने में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से ऐलान हुआ कि हर घर का मर्द अल्लाह के रास्ते में चलेगा, जिहाद में जाएगा। अब तकाज़ा है भाई क्या करें, अल्लाह की रसूल की बात पूरी करें या माँ बाप की मोहब्बत और इनको संभालने में लगे। तो आदमी उस वक्त जो निकल खड़ा हो जाएगा तो समझो कि मोहब्बत तबीयी उसकी दब गई है, अल्लाह और रसूल की मोहब्बत उसकी गालिब आ गई। तकाबुल के वक्त पहचान में आता है कि किसकी मोहब्बत गालिब है। तो यह कहा गया कि नफ्स से मोहब्बत इन चीज़ों से मायूब नहीं है, लेकिन अल्लाह और रसूल की मोहब्बत गालिब होनी चाहिए, इनकी मोहब्बत मगलूब रहनी चाहिए कि बवक्त तकाजा आदमी इनको कुर्बान कर दे, अल्लाह के रसूल के और अल्लाह की बात को वो पानी दे दे। यह मतलूब है यहाँ पर। यानी ईमान अगर ये तकादा करे कि अपनी औलाद को, अपने बच्चों को अल्लाह के लिए कुर्बान करो, तो मोमिन इसके लिए भी तैयार हो, यह है ईमान। हज़रत इब्राहिम से करवा के नहीं दिखाया था क्या कि इस्माइल को ज़िबह करो? देरी क्या थी, छुरी भी चल रही है। वो तो अल्लाह का ही अमर नहीं हो रहा है, अल्लाह का ही हुक्म नहीं हो रहा है। उस वाक़े से सिर्फ यही सबक देना है कि अगर अल्लाह का हुक्म यह आ जाए कि अपने बच्चे को भी ज़िबह करो, तो हम उससे भी पीछे नहीं हटेंगे। अल्लाह हमारे यहाँ ज़्यादा मुकद्दम है, अल्लाह के हुक्म का ज़्यादा लिहाज है, वो हमारा ज़्यादा महबूब है, उसके लिए औलाद को भी ज़िबह कर सकते हैं। इस्माइल को ज़िबह करवाया जा रहा था, वो तो अल्लाह ने नहीं होने दिया, उसके बदले में दुम्बा आ गया। लेकिन सबक यही देना था कि एक मोमिन को अपने रब से इतनी मोहब्बत होनी चाहिए कि अगर औलाद की कुर्बानी भी मांगी जाए तो आदमी इसको भी कर डाले। यही मोहब्बत है। कुल इन कान आबाउकुम, फरमा दीजिए अगर तुम्हारे माँ बाप, तुम्हारी औलाद, तुम्हारे भाई, तुम्हारी बीवियाँ, तुम्हारे कुनबे, तुम्हारा माल जो तुमने कमाया है, तुम्हारी तिजारत, वो तिजारत उन तख्शव न कसादहा, जिसके मंदे पड़ने का, सस्ता पड़ जाने का तुम्हें डर लगा रहता है, तुम्हारे रहने सहने की जगहें जिनको तुम पसंद करते हो, अहब्बा इन काना अहब्बा इलैकुम, अगर वो तुम्हारे नज़दीक ज़्यादा महबूब हैं अल्लाह, उसके रसूल और राह खुदा में जिहाद करने से, फ़तः रब्बसू, तो फिर इंतज़ार में रहो, हत्ता यअती अल्लाहु बिअम्रिही, यहाँ तक कि अल्लाह अपना हुक्म भेज देगा। वल्लाहु ला यहदिल क़ौमल फ़ासिक़ीन, अल्लाह उन लोगों की रहनुमाई नहीं करता है जो हद इताअत से बाहर हो जाते हैं। फ़ासिक़, जो फ़ासिक हैं, खुल्लम खुल्ला ऐलान कर यानी गुनाह करने वाले हैं, अल्लाह उनकी रहनुमाई नहीं करता है। इससे ये सबक मिला कि गुनाह करने से आदमी की हिदायत सलब होती है। जो तौबा करे, इस्तिग़फ़ार करे, अल्लाह की तरफ से इल्का होता है, इल्हाम होता है, खैर की तरफ उसको रहनुमाई मिलती है। लफ्ज़ों से गौर कर लेना, बहुत से लोग यूँ हैं साहब, फ़लाँ वक्त पहले तो रोना भी आता था, ज़िक्र में मज़ा भी आता था और यूँ होता था, अब ख़त्म हो गए। ज़रूर ये किसी गुनाह की नौसत है, ज़रूर ये किसी गुनाह की नौसत। देखो लफ्ज़ क्या करें, वल्लाहु ला यहदिल क़ौमल फ़ासिक़ीन, अल्लाह उन लोगों की रहनुमाई नहीं करता, किस चीज़ की तरफ, नेकी की तरफ, खैर की तरफ, भलाई की तरफ रहनुमाई नहीं करता अल्लाह ताला उनको जो गुनहगार हों। अल्फासिकीन, जो खुल्लम खुल्ला गुनाह करते हों, अल्लाह उनकी रहनुमाई को छीन लेता है। जो तौबा करे, इस्तिग़फ़ार करे, मामूलात का पाबंद रहे, अल्लाह उसके दिल में अच्छी अच्छी बातें डालेगा, नई नई तस्बीहात का इल्का करेगा, नया नया शौक़ पैदा होगा, अब ये नेकी करूँ, अब वो नेकी करूँ, अब ये भलाई का काम करूँ, शौक़ पैदा होगा। और जो आदमी गुनाह करता रहेगा, उस गुनाह की नहूसत से जो आमाल खैर हो रहे थे वो भी कम पड़ते ही चले जाएंगे, सल्ब करते ही चला जाएगा अल्लाह ताला तौफीक को। और हर आदमी पे ये दौर आता है, जब वो किसी बड़े से, किसी आलिम से, शेख से मुरीद होता है तो शुरू में मामूलात की पाबंदी करता है, तो उस वक्त दुआ में भी मज़ा आ रहा होता है, जिक्र करते हुए भी मज़ा आ रहा होता है, कैफियत अच्छी होने लगती हैं। फिर कोई बदनज़री कर ली, हराम खाना खा लिया, कोई और बात हो गई, तो आहिस्ता आहिस्ता वो चीज़ें ख़त्म होनी शुरू हो जाती हैं और फिर आदमी मजबूर से रहता, परेशान रहता, क्या हो गया, पहले तो मैं यूँ था, पहले तो मैं यूँ था। तो उसको अपनी ज़िंदगी का हिसाब लेना चाहिए कि कहीं ज़रूर कोई गलती हुई है, उसकी वजह से ये रहनुमाई रुक गई है। अल्लाह ताला मुझे और आपको सबको समझने की तौफीक अता फरमाए, अमल की सआदत अता फरमाए।